करें मेरे भाई, प्योर डब वाला जोड़ा आ गया भाई। फुल ब्लड आँखों में, मोमी चोंच, वाइट चोंच है भाई दोनों की। ये फीमेल अभी पट्ठी है, अभी इसका 9वां पर आ रहा है। ये भाई मेल है, वाइट कान, वाइट मत्था, कांटों वाले डब वाले कबूतर हैं भाई। प्योर कलर है, परफेक्ट पेयर है भाई। ये अजय भी अभी 9 पर की है, ठीक है भाई। व्यू देख लो भाई दोनों का, कद बॉडियाँ। ये लो भाई, अभी 9 पर की है भाई। आँख और बनाएगी, कलर और बनाएगी, ठीक है। ये लो भाई, नर की भाई बहुत ज़्यादा डार्क है। नर की तो एकदम खून जैसी आँख है, देखो। ये लो मेरे भाई, अंडों बच्चों की गारंटी है भाई। ये देख लो भाई, दोनों वाइट नोके हैं, ठीक है। ठीक है भाई, एक कॉपी का जोड़ा लगाया, ठीक है भाई। ये वजूद देख लो, पर देखो भाई दोनों के दुम के बराबर जा रहे हैं। ये कलर देख लो भाई, प्योरिटी के अंदर डब वाले हैं भाई, प्योरिटी के अंदर। ये देखो भाई, फीमेल अभी 9 पर की है। ये देखो मेरे भाई, ठीक है। अभी 10वां पर जैसे जैसे आएगा, कलर भी बनाएंगी, आँख भी बनाएंगी भाई। और ये लो, ठीक है बड़े भैया। ये लो भाई, लगाया पेड़ है भाई, प्योर डब वाला, ठीक है भाई। दोनों वाइट नोक और लाल आँखों में हैं। ये लो भाई, व्यू देख लो भाई दोनों का, कद बॉडियाँ देख लो। नर की भाई बहुत ज़्यादा आँख डार्क है, फुल लाल है भाई, फुल खून जैसी आँख है। ये लो भाई, ये लो, दोनों वाइट नोके हैं भाई, ठीक है भाई। ये लो, लगाया पेड़ है, दोनों कांटों वाले डब वाले हैं भाई। शाप देखो दोनों की, कलर बॉडियाँ वजूद, पर कुंदे का शौक कर लो भाई, ठीक है। ये लो मेरे भाई, प्योर जोड़ा, अंडों बच्चों की भाई गारंटी है इनकी, ठीक है भाई। ये लो, वजूद देख लो, ठीक है भाई। ये देखो भाई, फीमेल की आँख भी बहुत ज़्यादा मस्त है, अभी और बनाएगी भाई। जैसे जैसे ये अपनी एज में आएगी, वैसे वैसे आँख भी और लाल करेगी, कलर भी बनाएगी भाई। ये देखो, वाइट नोक है, वाइट मत्था, वाइट कान है, प्योरिटी के अंदर पेयर है भाई। ले लो मेरे भाई, व्यू देख लो भाई दोनों का, ठीक है भाई। अपनी निगाह में भाई अपनी चीज़ें प्योर है, बाकी जो भाई जो मर्जी बोला जाए, नो प्रॉब्लम भाई, ठीक है। ये लो, ठीक है बड़े भैया, जे नारा है।